वीरेंद्र यादव जी, आप कहां पर हैं? आपका फोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठाइए, वरना आपका फोन कट जाएगा। किसी ने आपको बेसब्री से इंतजार कर रहा है। वीरेंद्र यादव जी, प्लीज पिकअप द कॉल। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे, आप जल्द से जल्द फोन उठाइए। मिस्टर वीरेंद्र यादव जी, प्लीज पिकअप द कॉल।